अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक है, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी होस्ट साइम चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा चैनल टेक्निकल साइम चौधरी। जी तो गाइस, आज आपके लिए जो लेके आए हैं जॉब वो है रेलवे की, पाक रेलवे जॉब्स की आपके लिए लेके आए हैं वीडियो, जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं और अपनी जॉब स्टार्ट कर सकते हैं। तो आपको दिखाने से पहले, फार्म वगैरह और अप्लाई करने का तरीका बताने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारा जो चैनल है टेक्निकल साइम चौधरी, इसको आप सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे ओके कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। थैंक्स। चलें अब हम वीडियो शुरू करते हैं। जी तो हम आ गए हैं गूगल क्रोम पे और यहाँ पे हम सर्च करते हैं FIND फाइंड पाक जॉब्स। ठीक है, ये आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं, फाइंड पाक जॉब्स .pk। इसको हम सर्चिंग में लेके आएंगे तो जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे इसकी काफ़ी सारी साइट्स ऑन हो जाएंगी, लेकिन हमने इसकी फर्स्ट वाली जो साइड है उस पर हमने आना है। मैं मोबाइल की स्क्रीन दूसरी तरह इसकी सेट करती हूँ। जी इधर सर्च करते हैं हम फाइंड पाक जॉब्स। ठीक है, इसको सर्च करेंगे तो देखते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने शो होगा। तो जो ये फर्स्ट वाला है इस पे हमने ओके कर लेना है। फर्स्ट वाले पे ओके कर लेंगे, इसको स्क्रॉल करेंगे, नीचे आएंगे, ये देखें जो नई जॉब्स आई हुई हैं उनके ऊपर न्यू का ऑप्शन आ रहा है। तो लेकिन हमने रेलवे वाली जॉब्स का ऐड दिया था तो हम आपको रेलवे वाली जॉब्स का ही बताएंगे। ठीक है, ये आ गया हमारी, ये देखें आप, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे जॉब्स। ठीक है, ये इस पे हम क्लिक करते हैं, इसको फिर स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे इसके सारे ऑप्शन आ जाएंगे। ये देखें, पोस्ट ऑन फरवरी 18, एजुकेशन मास्टर MS PhD, इसके लिए रिक्वायरमेंट है कंपनी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की, और लोकेशन पाकिस्तान, पोस्टिंग मल्टीपल, यानी कि किसी भी जगह आपकी पोस्टिंग हो सकती है। और जो इसकी अहम बात है, जो लास्ट इसकी डेट है वो है 15 मार्च। तो आप 15 मार्च से पहले इस पे अप्लाई करें। नीचे जो एड्रेस दिया गया है आप उस पर अप्लाई कर सकते हैं, वो आप गौर से देख लें। उसके बाद ये नीचे इसकी फुल डिटेल दी हुई है पोस्टिंग्स की, पोजीशंस की, ये आप एक दफ़ा पढ़ लीजिएगा इस साइट्स पे जाके और वहाँ पे जाके अप्लाई भी कर लें। ठीक है, ये अप्लाई करने का तरीका भी उन्होंने बताया हुआ है और नीचे हम आपको इसका फार्म भी दिखा देते हैं। ये अगर आप मोबाइल की स्क्रीन पे देख सकते हैं तो ईमेल के ज़रिए भी अप्लाई कर सकते हैं। ये ईमेल का ऊपर नंबर वो दिया गया है, ईमेल दी गई है। ठीक है, उसके बाद इसको भी आप देख लें अप्लाई करने का तरीका। तो ये देखें, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे इस्लामाबाद, ये इस्लामाबाद की तरफ से है। यहाँ पे आपको हर जगह की जॉब्स का पता लग जाएगा। ठीक है, तो इसके साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़। एक दफ़ा फिर रिक्वेस्ट है, हमारा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कर दें। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और कमेंट्स कर दिया करें ताकि मुझे अपनी गलतियों का पता लग जाए, मैं उनको दुरुस्त कर सकूं। अल्लाह हाफिज़।